चलिए हो गया, अभी वजीर की बात कर रहे हो ऐसे है। They both have their own sets of challenges and both are equally as enjoyable. But this is a much longer discussion, but I've had a great time working with him in either capacity. You know, it's you don't really go and speak to somebody like that, give me tips. You know, hey, seriously, I don't mean this as a joke. You really don't do that, but you observe. You know, and the best learning you can get is from observing somebody, how they approach their work. And to see his enthusiasm after like 45, close to almost 50 years now, you know, working in the industry, still that excitement, still that enthusiasm, still that need to like want to better yourself with every scene. You know, and that is, it's amazing learning. You know, we are all very young and we feel that hopefully we'll feel the same way, you know, when we arrive, if we arrive at that place that he's at today. What is the kind of action that you You know, this film, he rehearsed for 8 days. How many days? 8 days. 8 days we rehearsed this film before shooting. And we actually rehearsed in his house. He fed us all. We sat there and rehearsed. Now, this you don't find in person who has done so much for so many years. So he's exceptional. Absolutely. What is the kind of action that you enjoy? Is that the baseball kind of action or the more kind of action? I don't know what the difference is. I mean, the fact is that you want to just go and do the best what's meant to be right for that film. Different films will have different kinds of action. You know, this is pitched in a very real, very hard, very gritty kind of way, which I think Bijoy is very good at, because I think that's what he enjoys as well, probably even to watch. So it feels very, very real when for us to also get to do it. And I enjoy it tremendously. He's it's very hard. 10th person from Bustewala. Huh? From Bustewala, actually, character, I think you are a little bit. He's smiling so much. मैं गुस्से वाला नहीं फिल्म में फिल्म में फिल्म में भाई गोली कोई चलाता तो गुस्से में चलाएगा हंसते हंसते थोड़ी चल तो पागल होगा हंसते हंसते मैं हंसते मैं तुमको मार रहा हूँ यार ऐसा कि मैं मार दूँ नहीं तो गुस्सा आएगा तो ये तो गोली चलाएगा All characters are meant to be so let's not be shocked case character में कुछ complexities I have told him not to say that publicly. Nowadays it's very misleading to say that. Nahi bahut pehli baar utha raha hu pistol. Uski karenge baat aaj wazir ki kiji wo bhi bana dalenge hum aapko wo bhi bata denge iske baad. Theek hai? हमें तो आप जी बहुत प्रमोशन कर रहे हैं यार क्या बात कर रहे हो तुम पहले तो उन्होंने ही सब शुरू किया खेल खेल में ये सब अब धीरे धीरे करते ना सब लोग लेके आएंगे तो अभी हम सिंगल्स लाए हैं आज गाना रिलीज है जिसमें अमिताभ जी नहीं हैं ये हैं और जो सिंगल्स हैं वो आए हैं ऐसा जरूर आप देखते जाइएगा हर हफ्ते हम रिलीज कर रहे हैं वो भी तो कुछ हम आपको दिखाएंगे आज क्यों सब बता दें अभी आप सिंगल तो गेट द सिंगल उनको और पिछले कई साल से करता आ रहा हूँ तो इनकी ब्रीफ मुझे इनकी कहीं बिना भी मिल सकती है कि इनकी इनकी जो आत्मा है इनके सोल से मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ इनकी इनकी थॉट प्रोसेस इनका पैशन चाहे कोई भी फिल्म हो जहाँ या सिर्फ प्रोड्यूसर भी हों डायरेक्टर भी हों या फिर इसमें लिरिक्स राइटर भी हैं साथ में सो इनसे मेरा एक ताल्लुक इतना लंबा और आर्टिस्टिकली बहुत अच्छा रहा है सो जब गाना टू वी ऑल नो कि कुछ सिंसियर काम होने वाला है कुछ अच्छा काम होने वाला है जहाँ पे म्यूज़िक को लिरिक्स को और आवाज़ को प्राथमिकता दी जाएगी और बाद में फिल्म भी अच्छी बनेगी सो ये गाना भी जब हमने गाया था तो शांतनु मोहित्रा जो कि हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं और बहुत अच्छे कंपोजर हैं इनके साथ बहुत अच्छा हमने यादगार काम कर रखा है हर फिल्म में ये गाना जब दिया गया तो मन पड़ा इनकी लिरिक्स है और फिर हमने ये गाना गाया सो इट्स ऑब्वियसली उम्मीद है आपको पसंद आ रहा होगा आप गाना सुने नहीं सुना I think it's so. I mean, we all knew that ये इनके अंदर था ये मतलब एक और talent था. Now उन्होंने prove कर दिया कि he is a fantastic lyricist और ये इतनी अच्छी combination में काम हुआ है और जैसे सोनू जी ने कहा कि हम इनकी आत्मा को अब समझ चुके हैं कि इनकी जो सोच है इनके जो passion for good
cinema, good music, everything beautifully artistic, he votes for it. He like totally goes out for that. So it's not sundar unhone ye gana likha hai aur compose kiya Shantanu da ne. We enjoyed singing this one. There is so much of soul and melody and romance. Aur utna hi sundar picturize kiya hai. So we absolutely enjoyed it. देखिए मैं जेन्युइनली समझता हूँ कि दीज टू आर टू ऑफ द बेस्ट सिंगर्स वी हैव इन द कंट्री. इसमें मेरे को कोई डाउट नहीं है और ये बोलने में मेरे को ज़रा भी झिझक नहीं है. तो जब बेस्ट लोग अगर आपके साथ काम करना चाहें तो आप क्यों ना बोलेंगे. और बहुत बहुत मैं खुश हूँ इन मतलब इन दोनों के साथ बड़ा लंबा मेरा रिश्ता है. परिणीता में किया, बहुत फिल्मों में किया, लेकिन बहुत एक मन से सोनू को एक बार हमने 6 बार गवा दिया, 8 बार गवा दिया तो दुखी हो गया. फिर मैंने कहा अच्छा पूरा अंधेरा कर दो, तो अंधेरा कर दिया. अंधेरे में इन्होंने गाना गाया और जब वो हमने लाइट ऑन की तो उनकी आंखों में आंसू थे क्योंकि मुझे समझ में आ गया. श्रेया हमारे पास, संजय बंसाली हमारे असिस्टेंट थे, ये उनके पास गई. हम सिंगर ढूंढ रहे थे तो संजय को हमने ज़ोर से फ़ोन लगा के बोला यार क्या तू कर रहा है कोई. कहता है सर मैं भेज रहा हूँ. तो उन्होंने इनको भेजा और ये आज यहाँ हैं. तो इनके साथ तो हमारा ऐसा है कि बहुत वेरी क्लोज. हम तो गवाएंगे, हम तो गवाएंगे. आई थिंक ये ऑडियंस चाहती है हमेशा कि इस कॉम्बिनेशन में गाने और आए. आई थिंक वी आर वेरी फॉर्चुनेट दैट वे दैट आवर वॉइसेस हैव बीन रियली लव टुगेदर. और आई ऑलवेज लुक फॉरवर्ड टू सिंगिंग विथ हिम. मैं उनसे बहुत जूनियर हूँ और मैं उनको बहुत अरसे से जानती हूँ. व्हेन ही वाज इन सारे का मैन आई वाज अ कंटेस्टेंट, सो आई हैव लुक्ड अप टू हिम एज अ सिंगर. एंड टुडे आई गेट टू सिंग विथ हिम सच ब्यूटीफुल सॉन्ग. इट्स जस्ट एवरी सॉन्ग इज़ अ लर्निंग एक्सपीरियंस और लोग बहुत पसंद करते हैं. सो आई होप एक्चुअली श्रेया एक ऐसी सिंगर है जो मुझे बहुत अच्छी तरह कॉम्प्लीमेंट करती है क्योंकि श्रेया की आवाज़ में एक सबसे बड़ी बात यह है कि हरकतों के अलावा एक्सप्रेशन जो आता है वो बहुत सही आता है जो हम सब इस बात के कायल भी हैं. तभी मेरे हिसाब से अगर ऑल टाइम सिंगर्स में चुना जाएगा तो बेस्ट में तो उसका शुमार होगा. तो इन दैट सेंस मेरे लिए बहुत स्पेशल. तेरे बिना जीना नहीं मरना नहीं. तेरे बिन हमने लिखा है. हमने कहा अपना ही झंडा गाड़ दे. धन्यवाद. थैंक यू सो मच. थैंक यू. सो वी विल गेट द एक्टर्स एंड यू कैन.